हेलो गाइस, सबसे पहले वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस आज हम खेलने वाले स्नाइपर अप प्ले चैंपियन प्राइमरी खेलेंगे। प्राइमरी स्टार्ट मिशन प्रैंक कॉल। डबल शॉट पुलिस वाला है ना। रीट्राई करेंगे चलो हम रीट्राई स्टार्ट मिशन। देखो ये बंदे हैं पूरे एक मार दिया, दूसरा मर गया, चौथा मर गया और इसे खड़ा मर जाएगा। इसको भी लगेगा हेडशॉट। नेक्स्ट शॉट कोई बात नहीं, मरा तो ना, पर चला मरता भी ना। नेक्स्ट खेलेंगे हम लोग गेम आ गया है। अब हम लोग मारेंगे हेड पे हेड। हम लोग करने से लॉक हुआ है। स्टार चैलेंज। तो गाइस मेरा चैलेंज स्टार्ट हो चुका है। शूट हिम, शूट डायमंड्स। हेडशॉट मारूंगा। ओले इसी को मारूंगा तब मैं। इस पे मौत आएगा, इस पे मारूंगा। इस पे मौत है, इस पे मौत है। ओ इसमें आ गया, इसमें मारूंगा। इसमें मार गन मौत है। इसमें मारा, इसमें मौत है, इसमें मौत है, इसमें मारूंगा। इसमें मौत है। यानी मेरा गेम खत्म। कंटिन्यू रखना है मेरे को। लूज ऑल द प्लेस। कंटिन्यू 100 टाइम्स। लूज ऑल से बोलते जाके ज्यादा लालची मत होया गया। तो चलो गाइस गेम प्ले होता है खत्म। मिलते हैं अगली वीडियो में। तो नमस्कार।